सर्दियों में ज्यादातर लोग खांसी जुकाम से परेशान रहते हैं। वहीं बारिश और ठंड के मौसम में लोग तेजी से वायरल बीमारियों, सर्दी, जुकाम और खांसी की चपेट में आ जाते हैं। खांसी की वजह से छाती में बलगम जम जाता है, जिससे परेशानी और भी बढ़ जाती है। कई बार सीने में जकड़न की वजह से सांस लेना भी मुश्किल हो जाता है। लंबे समय तक फेफड़ों में संक्रमण रहने से निमोनिया का खतरा बढ़ जाता है। कई बार छाती में बलगम इतना जम जाता है कि रात को चैन से सोना मुश्किल हो जाता है। अगर आपकी छाती में बलगम जम गया है और आपको सर्दी खांसी हो रही है तो तुरंत ये काढ़ा बनाकर पी ले। इससे आपको काफी आराम मिलेगा।